माँ शारदे को नमन करती हूँ और अपने इस आज की एकल काव्य पाठ की शुरुआत करने से पहले कुछ पंक्तियां, जैसे हमारी हिंदू संस्कृति है कि गणेश जी को गणेश वंदना की जाती है, तो मैं कुछ पंक्तियां गणेश जी के लिए करती हूँ, समर्पित करती हूँ गणेश वंदना करके। प्रथम वंदन तुमको गजानन, प्रथम वंदन तुमको गजानन, देवादिदेव रूप मन भावन। एक दंतम हो तुम विनायक, तुम ही हो देवा जगत के नायक। विदन राजेंद्र बुद्धि प्रदाता, हो तुम ही सिद्धि विनायक। दर्शन मात्र से हो हर्षित मन, प्रथम वंदन तुमको गजानन। कृष्ण पिंगाशम पार्वती जायक, पूजा तुम्हारी करते साधक। तुम ही हो दाता दुख विनायक, मोदक मिष्टि से हो जाते प्रसन्न। मूषक सवारी लक्ष्मी सहायक, गौरी पुत्र छवि मनमोहक। शिव शक्ति वरदानी जगपालक, भाग्य विधाता तुम गणनायक। करते कल्याण सबका गजानन, प्रथम वंदन तुमको गजानन, देवादिदेव रूप मन भावन। तो अब येषा न विद्या न तपो न दानम, न ज्ञानम न शीलम न गुणो न धर्मम, ते मृत्यु लोके भवि भारभूता, मनुष्य रूपेण मृगाश्चरन्ति। हाँ जी हाँ, जिस मनुष्य के पास न विद्या है, न तप है, न दान है, न ज्ञान है, न शीलता है, न गुण है, न धर्म है, वह इस पृथ्वी लोक पर मनुष्य के रूप में पशु समान विचरण करते हैं। तो इन सभी गुणों को प्रदान करने वाली माँ सरस्वती जी का आह्वान करके उन्हें इस कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए आमंत्रित करती हूँ। जय माँ शारदे, जय माँ शारदे। हंस वाहिनी वीणा धारिणी, विद्या का वर्धे। प्रगति के पथ की प्रेरणादायिनी, ज्ञान से जोली भरते। जय माँ शारदे, जय माँ शारदे। शीश हमारे करते नमन, अर्पित तुमको श्रद्धा समन। ज्ञान की ज्योति जलाकर माँ नव भारत रच दे। जय माँ शारदे, जय माँ शारदे। हंस वाहिनी वीणा धारिणी, विद्या का वर्धे। अब मैं आभार व्यक्त करती हूँ मंजुला श्रीवास्तव जी का, जिन्होंने मुझे सुअवसर दिया अपने मंच पथकामिनी के साथ जोड़कर इस एकल काव्य पाठ का। यह मेरा पहला एकल काव्य पाठ है, कोई त्रुटि हो तो कृपया कर इसे क्षमा कर दीजिएगा। पथकामिनी एक ऐसा मंच है जो लगातार हमारी कला को निखारने में सहयोग कर रहा है। जैसा कि विदित है सभी को, इसकी शुरुआत वर्तनी दोष भाषा से और लोगों को समीक्षा के रूप में शुरू किया गया, सिखाया गया, और जैसे जैसे आगे बढ़ते गए परिचर्चा शुरू हुई, दैनिक सृजन शुरू हुआ, पटल पर इसके लगातार लोग सक्रिय हैं, तो ये इसकी लोकप्रियता को बताता है। इसकी लोकप्रियता में एक और है कि ये आज इसका 72वां एकल काव्य पाठ है, तो इससे भी समझ सकते हैं कि कितने लोग हैं जो इस मंच से जुड़े हैं, और सभी का स्नेह है और इस मंच का ये आशीर्वाद है कि वो सबको आगे बढ़ने में सहयोग कर रहा है। अब 2 मिनट आपके लेते हुए मैं अपना साहित्यिक परिचय देके अपना काव्य पाठ शुरू करूंगी। मैं संध्या सेठ, उत्तर प्रदेश गाजियाबाद से हूँ। व्यावसायिक परिचय देना यहाँ जरूरी नहीं है, क्योंकि अब यहाँ हम साहित्य साधक हैं और साहित्य के लिए जुड़े हैं। तो साहित्य में ये है कि बहुत सारी समाचार पत्रों में लेख लिखे हैं, साझा संग्रह प्रकाशित हुए हैं। साहित्य संगम संस्थान, जो मेरा सबसे पहला मंच था, वहां पर मैंने पद परमेश्वरी के पद का निर्वाह किया है और वहां से मैंने बहुत कुछ सीखा। आदरणीय रोहित भैया के सहयोग से आगे बढ़े। फिर अब पथगामिनी से जुड़ी हूँ। पथगामिनी के साथ बहुत कुछ सीखने के लिए मिल रहा है। महिला काव्य मंच में भी मैं आदरणीय तारा गुप्ता जी, डॉक्टर तारा गुप्ता जी के सहयोग से और आशीर्वाद से काफी कुछ सीख रही हूँ। तो आप सभी के सहयोग आशीर्वाद को से आगे बढ़ते हैं और आज का काव्य पाठ शुरू करते हैं। राष्ट्र सर्वोपरि है, राष्ट्र है तो हम सब हैं, राष्ट्र नहीं तो हमारा कोई अस्तित्व नहीं है।
और हमारे राष्ट्र की, हमारे देश की जो मिट्टी है उसकी सुगंध कितनी अच्छी है। बचपन में याद है वो मिट्टी की जब बारिश के बाद जो सुगंध आती थी, वो सुगंध हमें बहुत अच्छी लगती थी। तो आइए इस मिट्टी के लिए समर्पित हैं कुछ पंक्तियां। तो मैं आप लोगों का ध्यान चाहूंगी, और कुछ गलती हो तो मैं फिर एक बार आपसे पुनः आग्रह कर रही हूँ कि उसे त्रुटि समझकर भूल जाइएगा। मिट्टी से रिश्ता है ऐसा जैसे सीप से मोती, कैसे चलती जीवन नैया गर मिट्टी ना होती। तब से जानू मिट्टी को मैं, जब चलना भी ना सीखा था, घुटने चलते थे मिट्टी में ही दौड़ते थे। तब से जानू मिट्टी को मैं, जब चलना भी ना सीखा था कितना नादान है, देखो मिट्टी ही खा लेता था। मतलब घुटने चलते चलते मिट्टी हम खा रहे हैं, हमें पता ही नहीं होता था। इस मिट्टी से हमें तब से लगाव है, बचपन से। धूल भरे कपड़े भी मुझको कितने प्यारे लगते थे, बारिश आने पर मिट्टी की कीचड़ से रंग लेते थे। बारिश आने पर मिट्टी की कीचड़ से रंग लेते थे। जैसे जैसे उम्र बढ़ी मिट्टी से दोस्ती गहराई, बचपन छूटा मिट्टी में पलकर, मिट्टी में जवानी लहराई। जैसे जैसे उम्र बढ़ी मिट्टी से दोस्ती गहराई, बचपन छूटा मिट्टी में पलकर, मिट्टी में जवानी लहराई। याद है वो दिन मुझे, और आज भी मिट्टी से उतना ही प्यार है। खेत गांव खलियान छूटे पर मिट्टी से दोस्ती बरकरार है। याद है वो दिन मुझे, आज भी मिट्टी से उतना ही प्यार है। खेत गांव खलियान छूटे पर मिट्टी से दोस्ती बरकरार है। मिट्टी में, अब देखिए मिट्टी की महिमा कितनी है। मिट्टी में फसलें हुई, उगकर कटती रही, पर मिट्टी अपनी अटल है। मिट्टी में फसलें उगकर कटती रही, पर मिट्टी अपनी अटल है। मिट्टी की महिमा तो देखो, इसके नीचे ही जल है। मिट्टी की महिमा तो देखो, इसके नीचे ही जल है। कुम्हार से कुटी पिटी पर मिट्टी अपनी नहीं मिटी। कुम्हार से कुटी पिटी पर मिट्टी अपनी नहीं मिटी। अंत समय जब आया यारो, मिट्टी में ही हस्ती मिटी। अंत समय जब आया यारो, मिट्टी में ही हस्ती मिटी। गांव की मिट्टी दिल है मेरा, गांव की मिट्टी दिल है मेरा, तो वतन की मिट्टी जान है। मिट्टी से रिश्ता है ऐसा जैसे सीप से मोती, कैसे चलती जीवन नैया गर मिट्टी ना होती। मिट्टी को समर्पित ये कुछ पंक्तियां थी, पर हम सभी को पता है, सभी को विदित है कि इस मिट्टी की रक्षा के लिए, इस मिट्टी के सम्मान के लिए, मान सम्मान के लिए हम लोगों ने चिरकाल से हम लोग प्रयत्नरत रहे हैं। मुगल काल था, जब मुगलों का शासन हुआ, तब किस तरीके से यहाँ पर साधन नहीं थे हमारे पास, तब भी हम लोगों ने हार नहीं मानी। और वीर शिवाजी, झांसी की रानी, सब लोगों ने अंग्रेजों के साथ, मुगलों के साथ इसको संभाल कर रखा, इसको बनाए रखा। आज भी हम लोग अपनी मिट्टी के लिए कितना संघर्ष कर रहे हैं। आज भी हमारे देश में ही ऐसी कुछ जगह है जहां हम नहीं जा पाते, उसके लिए हम अभी भी संघर्षरत हैं। तो चलिए अब हम उस संघर्ष को याद करते हैं जो इस मिट्टी के लिए हमारे पूर्वजों ने किया, और अब हमें आगे उसको बढ़ाना है, उसको संभाल कर रखना है, सहेजना है जो उन्होंने हमें दिया है। तो सबसे पहले हम याद करते हैं उस समय को जो हमारी क्रांतियां हुई और जो हमारे बलिदानों की गाथा हमारे वीरों ने लिखी है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम। कतरे कतरे में जहां आज भी लहू रिश्ता है, कतरे कतरे में जहां आज भी लहू रिश्ता है, हर मंजर यहाँ शहादत की कहानी कहता है। ऐसे कितने स्मारक हैं जहां हम जाते हैं तो आज भी हम अपने शहीदों को याद करके आंख भर आती है। जलियांवाला बाग घूम कर आइए, आप गोलियों के निशान देखकर आपका वजूद कहेगा कि क्या हम इस आजादी को संभाल पा रहे हैं, क्या हम इसे रख पा रहे हैं। तो आगे देखिए, कतरे कतरे में जहां आज भी लहू रिश्ता है, हर मंजर जहां शहादत की कहानी कहता है। वो हर घटना गुलामी की आज भी ताजा है, बेड़ियों में रही पुश्ते तभी आज हर बच्चा राजा है। बेड़ियों में रही पुश्तें तभी आज हर बच्चा या राजा है। पटना से दिल्ली तक आजादी की मशालें जली, रानी झांसी के शौर्य के आगे गोरों की भी ना चली। पटना से दिल्ली तक आजादी की मशालें जली, रानी झांसी के शौर्य के आगे गोरों की भी ना चली। हर पन्ना था लाल लहू से इतिहास हमारा कहता है।
हर पन्ना था लाल लहू से, इतिहास हमारा कहता है, बांधे कफन या हर गांव से काफिला चलता है। बांधे कफन या हर गांव से काफिला चलता है, कतरे कतरे में जहां आज भी लहू रिश्ता है। वो 1857 की क्रांति, वो मेरठ से उठा विद्रोह, हिला दिया सिंहासन गोरों का। वो 1857 की क्रांति, वो मेरठ से उठा विद्रोह, हिला दिया सिंहासन गोरों का, ले ना पाए वो अपनी ठोर। उस क्रांति ने पूरी तरह से अंग्रेजों की जड़ों को हिला दिया था। उसके बाद अगर हमारे देश के लोग गद्दारी वाला जो था वो ना होता तो हम आजादी हमें बहुत पहले मिल गई होती। वो बंगाल का विभाजन, वो जेल भरो और असहयोग आंदोलन, सोचते ही हो जाता है खिन्न मन। हर घर से तब एक भगत सिंह चलता था, हर घर से तब एक भगत सिंह चलता है, कतरे कतरे में जहां आज भी लहू रिश्ता है। वो सविनय अवज्ञा आंदोलन, वो भारत छोड़ने की गुहार, वो आजाद हिंद फौज का गठन करे शहीद, शहादत को नमन। हर पन्ना इतिहास का वीरों की गाथा कहता है, कतरे कतरे में यहाँ आज भी लहू रिश्ता है। वो जलियांवाला बाग में जिंदा है, आज भी गोलियों के निशान। वो जलियांवाला बाग में जिंदा है, आज भी गोलियों के निशान। बेगुनाह मासूमों की क्यों ली गई थी जान, बेगुनाह मासूमों की क्यों ली गई थी जान। जब स्वराज के लिए गए थे असंख्य लाशों के कुएं पाटे, जब स्वराज के लिए गए थे असंख्य लाशों के कुएं पाटे, फिर क्यों बंटवारा करके सोने की चिड़िया के पर काटे, फिर क्यों बंटवारा करके सोने की चिड़िया के पर काटे। बंटवारे के हर टुकड़े में आज भी तो जनरल डायर बसता है, बंटवारे के हर टुकड़े में आज भी वो जनरल डायर बसता है, कतरे कतरे में जहां आज भी लहू रिश्ता है। हर मंजर यहाँ शहादत की कहानी है। अब कलमकार की कलम ने हमेशा सोए हुए लोगों को जगाने का काम किया है और आज भी कर रही है। एक सैनिक वो हैं जो प्रत्यक्ष रूप से सीमा पर जाकर हमारी रक्षा कर रहे हैं, पर लेकिन कलमकार, जब हम गुलाम थे तब भी कलमकार की कलम चली। हर परिस्थिति में कलमकार की कलम को ने सहयोग दिया, लोगों को जगाया। तो उसी कलमकार की कलम को नमन करते हुए कुछ पंक्तियां मैं अपनी कहना चाहूंगी। कलम, कलम चली जब शमशीरों ने खेली होली थी, कलम चली जब स्वराज बनी राष्ट्र बोली थी। हिंदी, मराठी, गुजराती, पंजाबी, उर्दू कोई भाषा नहीं थी, तब सबको स्वराज चाहिए था। स्वराज ही हमारी राष्ट्र बोली थी, जहां भी जाते थे सिर्फ स्वराज की मांग पूछती थी। कलम चली जब झांसी की रानी नव शिशु संग पवन पर निकली थी, कलम चली जब चेन्नम्मा और नायडू पड़ी अकेली थी। अगर उनका किसी ने साथ दिया होता तो शायद इतिहास कुछ और होता। कलम चली जब वीर शिवाजी ने खेली खून की होली थी। उस वक्त साधन नहीं थे, समुद्र मंथन जैसे करते हैं उस तरह से शिवाजी ने समुद्र मंथन किया और आज जल किना को एक विशाल धरोहर दी है। कलम चली जब वीर शिवाजी ने खेली खून की होली थी, कलम चली जब फांसी चढ़ने निकली भगत सिंह की टोली। कलम चली जब बेगुनाह कारागार में डाले थे, कलम चली जब हर कलमकार की कलम पर ताले थे। वीर सावरकर जी को जेल में डाल दिया गया था, उन्हें लिखने नहीं दिया गया था, उनसे कलम कागज सब छीन लिया था, पर फिर भी देखिए उन्होंने हिम्मत नहीं हारी, अपने नाखूनों को अपनी कलम बनाया, जेल की दीवारों पर लिखा। तो उन्हीं को समर्पित है ये आगे की पंक्तियां। कलम चली जब बेगुनाह कारागार में डाले थे, कलम चली जब हर कलमकार की कलम पर ताले थे। कलम चली जब सोने की चिड़िया के पर काटे थे, कलम चली जब बेगुनाह कारागार में डाले थे। कलम चली जब सोने की चिड़िया के पर काटे थे, कलम चली जब स्वराज के टुकड़े काटे थे। कलम चली जब जलियांवाला बाग में गोले दागे थे, कलम चली तब भी चली जब अपने ही भगोड़े बन के भागे थे। कलम तड़पी टूटी पर हमने हिम्मत ना हारी, क्योंकि हम भी आजादी के मतवाले थे। टूटी तड़पी कलम से भी हमने इतिहास बना डाले थे। कलम चली जब शमशीरों ने खेली होली थी, कलम चली जब स्वराज बनी राष्ट्रपुरी थी। चलिए अब हम अपनी संस्कृति को थोड़ा सा और याद करते हैं, अपनी सभ्यता को
और देवादिदेव महाकाल का स्मरण करते हुए आगे इस काव्य पाठ को बढ़ाएंगे। ओम नमः शिवाय। ढप ताप मृदंग बजाए, राख धतूरा खूब उड़ाए, नंदी बैल भी झूमे जाए, हो आनंदित देव मुस्काए। बोलो ओम नमः शिवाय। गले में मुंड माला भाए, तांडव कर शंखनाद सुनाए, विष पीकर नीलकंठ कहलाए, कुटी छोड़ पर्वत को जाए। बोलो ओम नमः शिवाय। गले में मुंड माला भाई, तांडव कर शंखनाद सुनाए, विष पीकर नीलकंठ कहलाए, कुटी छोड़ पर्वत को जाए। बोलो ओम नमः शिवाय। शिव शंकर भी झूमे गाए, रंग गुलाल अनमोल हैलाए, पीकर भांग रंग जमाए, सावन में सब भीगे जाए। बोलो ओम नमः शिवाय। सावन का महीना शिव जी को समर्पित होता है, उसमें भांग पीते हैं और उत्सव मनाते हैं, कांवड़ यात्रा निकलती है। भूत प्रेत सब मित्र बनाए, अद्भुत अपनी लीला दिखाएं। भूत प्रेत सब मित्र बनाए, अद्भुत अपनी लीला दिखाएं, भक्ति में शक्ति समाए, बस जल से ही खुश हो जाएं। केवल एक लोटा जल चढ़ा दीजिए, भोलेनाथ प्रसन्न हो जाते हैं। भक्ति में शक्ति समाए, बस जल से ही खुश हो जाएं। बोलो ओम नमः शिवाय। कर में त्रिशूल जटा में गंग समाए, कर में त्रिशूल जटा में गंग समाए, संकट में जब भी कोई आए, भोलेनाथ बेड़ा पार लगाए। त्रिलोक और 9 खंडों में शिव से बड़ा ना कोई। बोलो ओम नमः शिवाय। डम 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 डमरू बाजे, तांडव कर त्रिलोक हिलाए। डम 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 डमरू बजाए, तांडव कर त्रिलोक हिलाए, दुष्टों पर काल बन जाए, त्रिनेत्र अगर खुल जाए। दुष्टों पर काल बन जाए, त्रिनेत्र गल खुल जाए। बोलो ओम नमः शिवाय। हाथ में त्रिशूल सजाए, भस्म को अपने अंग लगाए, अखंड बन प्रचंड लहराए, गले में नृत्य भुजंग कराए। बोलो ओम नमः शिवाय। तीनों कालों का बोध कराए, त्रिकालदर्शी वो कहलाए। भूतकाल, भविष्य काल, वर्तमान काल, सभी कालों की आता है। त्रिकालदर्शी ने इसीलिए कहा जाता है कि उन्हें तीनों कालों का बोध कराते हैं वो। मधुर सुकोमल तो कभी प्रचंड बन जाए, कमंडल से अमृत धार बहाए। बोलो ओम नमः शिवाय। बोलो ओम नमः शिवाय। शिव में शून्य और इकाई समाए, शिव में शून्य और इकाई समाए, जिसका अंत अनादि न पाए, अकाल मृत्यु को दूर भगाए। महामृत्युंजय का पाठ अगर दिन में हम सुन लें या कर लें तो कहते हैं कि उस मनुष्य को कभी भी अकाल मृत्यु नहीं आती और हमेशा भोलेनाथ का हाथ उस पर बना रहता है। शिव में शून्य और इकाई समाए, जिसका अंत अनादि ना पाए, अकाल मृत्यु को दूर भगाए, सृजनहारे और कभी अविनाशी कहलाए। बोलो ओम नमः शिवाय। बोलो ओम नमः शिवाय। अब इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा कुछ अपनी मातृभाषा के ऊपर आते हैं। अब धीरे धीरे हर तरफ चलते हैं तो फिर उससे कुछ समरसता सी बनी रहेगी। अपनी मातृभाषा और सबसे प्यारी भाषा हिंदी, जिस पर अभिमान भी है और वो हमारी शान भी है। आप कहीं भी चले जाइए, हिंदी भाषा सबसे सरल है समझने में भी और सीखने में भी। तो शब्द है छोटा लेकिन भाव बहुत ही गहरा है। शब्द है छोटा लेकिन भाव बहुत ही गहरा है। हिंदुस्तान है पहचान मेरी तो हिंदी मेरा चेहरा है। हिंदुस्तान है पहचान मेरी तो हिंदी मेरा चेहरा है। हिंदी भाषा ने, मेरी हिंदी भाषा ने ही सभ्यताओं को जोड़ा है। मेरी हिंदी भाषा ने ही सभ्यताओं को जोड़ा, एकजुट करके पूरे भारत को अंग्रेजी का भरम तोड़ा। पूरे भारत को एकजुट कर लिया गया था और अंग्रेजों का भ्रम तोड़ दिया था हिंदी भाषा ने। मेरी हिंदी भाषा ने ही सभ्यताओं को जोड़ा है, एकजुट करके भारत को अंग्रेजी का भ्रम तोड़ा है। हिंदी से हर हिंदुस्तानी का नाता बड़ा ही गहरा है। हिंदुस्तान है पहचान मेरी तो हिंदी मेरा चेहरा है। सबल अडिग हिंदी ने
आजादी का परचम लहराया। सबल अडिग हिंदी ने आजादी का परचम लहराया। कश्मीर से कन्याकुमारी तक फिर से तिरंगा फहराया। कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक फिर से तिरंगा फहराया। हिंदी के ही सर पर सदा जीत का सहरा है। हिंदुस्तान है पहचान मेरी, तो हिंदी मेरा चेहरा है। हिंदी की बिंदी से ही चमका भारत का माथा। हिंदी की बिंदी से ही चमका भारत का माथा। हिंदी से ही है हिंदुस्तान की गौरव गाथा। हिंदी की बिंदी से ही चमका भारत का माथा। हिंदी से ही है हिंदुस्तान की गौरव गाथा। मात्राओं, व्याकरण, अलंकार और मुहावरों का रहस्य बड़ा ही गहरा है। मात्राओं, व्याकरण, अलंकार और मुहावरों का रहस्य बड़ा ही गहरा है। हिंदुस्तान है पहचान मेरी, तो हिंदी मेरा चेहरा है। नतमस्तक हूँ हिंदी को मैं, हिंदी मेरी आन बान और शान है। नतमस्तक हूँ हिंदी को मैं, हिंदी मेरी आन बान और शान है। वतन पर मेरी जान नछावर, तो मातृभाषा हिंदी पर दिल कुर्बान है। वतन पर मेरी जान नछावर, तो मातृभाषा हिंदी पर दिल कुर्बान है। शब्द है छोटा लेकिन भाव बहुत ही गहरा है। हिंदुस्तान है पहचान मेरी, तो हिंदी मेरा चेहरा है। और कम शब्दों में बताऊंगी, हिंदी से ही आजाद हिंद का, हिंदी से ही आजाद हिंद का भविष्य बड़ा सुनहरा है। हिंदी से ही आजाद हिंद का भविष्य बड़ा सुनहरा है। हिंदुस्तान है पहचान मेरी, तो हिंदी मेरा चेहरा है। अब हमारा जो देश है वो ऋतुओं का देश है। बारी बारी से ऋतुएं आती रहती हैं और अपनी छटा बिखेरती रहती हैं। कभी गर्मी, सर्दी, बसंत, बरसात, मनभावन ऋतुएं आती हैं। खूब फसलें होती हैं। तो अब अपने देश की जलवायु पे, ऋतुओं पे कुछ चर्चा करते हैं। और सबसे सुहानी ऋतु होती है बसंत ऋतु। बसंत ऋतु होती है, लेकिन बसंत ऋतु में आप जब देखिए हर तरफ फूल खिलते हैं। पीले फूल, गेंदे के, गुलाब के, हर तरफ रंग बिरंगे फूल खिलते हैं। तो ऐसा लगता है जैसे भगवा लहरा। सूरज जब निकलता है सुबह, जब वो निकलते हुए गोल गोल सूरज की लालिमा फैलती है, पड़ती है उन फूलों पर, तो ऐसा लगता है कि सब जगह केसर हो फैल गया हो, केसरी रंग से रंग जाती है हमारी धरती। तो उसी सौंदर्य की को प्रदर्शित कर रही हूं आगे। आभार चाहूंगी। आया बसंत देश में मेरे, जब जब भगवा लहराया। आया बसंत देश में मेरे, जब जब भगवा लहराया। झूम झूम के नाचा अंबर, जब हमने तिरंगा फहराया। चार चांद लग जाते हैं जब भगवा के साथ तिरंगा फहरता है तो। आया बसंत देश में मेरे, जब जब भगवा लहराया। झूम झूम के नाचा अंबर, जब हमने तिरंगा फहराया। हरियाली खेतों में दिखती, दूर जहां तक नजरें जाती। हरियाली खेतों में दिखती, दूर जहां तक नजरें जाती। हिंद की मिट्टी की खुशबू, बलिदानों की गाथा गाती। हिंद की मिट्टी की खुशबू, बलिदानों की गाथा गाती। सूर्य की लालिमा हमको रोज बसंत की झलक दिखाती। सूर्य की लालिमा हमको रोज बसंत की झलक दिखाती। मेरे हिंद को नमन करने बारी बारी से ऋतुएं आती। मेरे हिंद को नमन करने बारी बारी से ऋतुएं आती। अब देखिए ना, ये हिंदुस्तान की धरती पर बारी बारी से ऋतुएं आती हैं, हिंदुस्तान को नमन करती हैं, हमारी संस्कृति सभ्यता को में चार चांद लगाती हैं। तो ये मेरे हिंद की खूबसूरती है कि यहाँ हर ऋतु आती है और हर ऋतु का अपना अलग मजा होता है। सूर्य की लालिमा हमको रोज बसंत की झलक दिखाती। मेरे हिंद को नमन करने बारी बारी से ऋतुएं आती। आया बसंत देश में मेरे, जब जब भगवा लहराया। झूम झूम के नाचा अंबर, जब हमने तिरंगा फहराया। कश्मीर से कन्याकुमारी तक फागुन की छाई बहार है। कश्मीर से कन्याकुमारी तक फागुन की छाई बहार है। कहीं खड़ा अडिग हिमालय, तो बहती कहीं गंगधार है। कहीं खड़ा अडिग हिमालय, तो बहती कहीं गंगधार है। वेद उपनिषद
ग्रंथ हमारे बसता जिनमें सृष्टि का सार है। वेदों को आप पढ़ें, उपनिषदों को पढ़ें, इनमें इतना ज्ञान भरा हुआ है कि इसके लिए साइंटिस्ट भी इसको पढ़कर इसको अमल करते हैं, बोलते हैं, वैज्ञानिक भी इसके पे शोध करने के लिए कहते हैं कि हाँ ये सही हो सकता है। वेद उपनिषद ग्रंथ हमारे बसता जिसमें सृष्टि का सार है। सम्मानित हिंद सकल विश्व में होते नतमस्तक सब बारंबार है। सम्मानित हिंद सकल विश्व में होते नतमस्तक सब बारंबार हैं। आया बसंत देश में मेरे जब जब भगवा लहराया, झूम झूम के नाचा अंबर जब हमने तिरंगा फहराया। चारों ओर, अब आगे बढ़िए, जब हमारी भगत सिंह की टोली निकली थी तब क्या रंग, कैसा भगवा छाया था और क्या बसंत आया था। चारों ओर बसंत छाया था जब खेली खून की होली थी। चारों ओर बसंत छाया था जब खेली खून की होली थी। मतवाली रंगीली वो तो भगत सिंह की टोली थी। मतवाली रंगीली वो तो भगत सिंह की टोली थी। पहन बसंती चोले जब दुश्मन पे थे वो टूट पड़े। पीठ दिखाकर ना भागेंगे वो थे अपनी जिद पे अड़े। पहन बसंती चोले जब दुश्मन पर थे वो टूट पड़े। पीठ दिखाकर ना भागेंगे सब थे अपनी जिद पे अड़े। आया बसंत देश में मेरे जब जब भगवा लहराया। झूम झूम के नाचा अंबर जब हमने तिरंगा फहराया। देश मेरा गुलजार है, शहादत का गरम आज भी बाजार है। देश मेरा गुलजार है, शहादत का गरम आज भी बाजार है। रंग बसंती हर दिन छाता, हर दिन फागुनी बहार है। रंग बसंती हर दिन छाता, हर दिन फागुनी बहार है। गुरुओं की भूमि है यह, यही गीता का सार है। गुरुओं की भूमि है यह, यही गीता का सार है। बसंती चोले जब भी पहने तभी होली का त्योहार है। बसंती चोले जब भी पहने तभी होली का त्योहार है। आया बसंत देश में मेरे जब जब भगवा लहराया। झूम झूम के नाचा अंबर जब हमने तिरंगा फहराया। चलिए अब कुछ थोड़ा सा अलग हटते हैं और जिंदगी कुछ और भी है जिसमें बहुत सारी चीजें चलती रहती हैं साथ साथ। प्यार, अपनापन, मिलना, बिछड़ना। तो ऐसे ही जिंदगी को नया आयाम देते हुए कुछ लाइनें, पंक्तियां हैं आपके सम्मुख रखती हूँ। जिंदगी जिंदगी मैं तेरे लिए कुछ भी कर जाऊंगा। तू कहे तो वो सफेद बादल मैं जमीन पर ले आऊंगा। जिंदगी मैं तेरे लिए कुछ भी कर जाऊंगा। तू कहे तो वो सफेद बादल मैं जमीन पर ले आऊंगा। खुशियां तो दस्तक सभी के दर पर देती हैं। खुशियां तो दस्तक सभी के दर पर देती हैं। मैं तेरे अश्क भी दिल की खुशी दे जाऊंगा। मतलब खुशी में तो हम सबके साथ खड़े हो सकते हैं, पर ऐसा बहुत कम लोग होते हैं जो दूसरे के दुख में खड़े होते हैं, उसको महसूस करते हैं और आगे हिम्मत बढ़ा के उसके साथ चलते हैं। खुशियां तो दस्तक सभी के दर पर देती हैं। मैं तेरे अश्क भी दिल की खुशी दे जाऊंगा। तू भूलने की कोशिश लाख कर मगर मैं तुझे हर मोड़ पर याद आऊंगा। तू भूलने की कोशिश लाख कर मगर मैं तुझे हर मोड़ पर याद आऊंगा। रंगों में रंग, रंगों में रंग सफेद है मेरी पसंद, पर तेरी आंखों में इंद्रधनुष बना जाऊंगा। रंगों में रंग सफेद है मेरी पसंद, पर तेरी आंखों में इंद्रधनुष बना जाऊंगा। जिंदगी मैं तेरे लिए कुछ भी कर जाऊंगा। तू कहे तो वो सफेद बादल मैं जमीन पर ले आऊंगा। खुश हूं मैं तेरे लिए। कई बार परिस्थितियां ऐसी बनती हैं कि हम चाहकर भी सामने नहीं आते और हालात का सामना करने की हिम्मत नहीं कर पाते, लेकिन अप्रत्यक्ष रूप से हम अपनी मौजूदगी कैसे देते हैं, आगे देखिए। खुश हूं मैं तेरे लिए, पर अफसोस तेरी खुशी में शरीक ना हो पाऊंगा। खुश हूं मैं तेरे लिए, पर अफसोस तेरी खुशी में शरीक ना हो पाऊंगा।
अजनबी चेहरों में मैं अपनी खुशी आंखों से जाहिर कर जाऊंगा। अजनबी चेहरों में मैं अपनी खुशी आंखों से जाहिर कर जाऊंगा। वादा करता हूँ तुझसे ए हमनशी, जब भी उदास बैठूंगा तुझे याद कर मुस्कुराऊंगा, तुझे याद कर मुस्कुराऊंगा। जिंदगी मैं तेरे लिए कुछ भी कर जाऊंगा। तू कहे तो ये सफेद बादल मैं जमीन पर ले आऊंगा। खुशियां तो दस्तक सभी के दर पर देती हैं, मैं तेरे अश्क भी दिल की खुशी दे जाऊंगा। मैं तेरे अश्क भी दिल की खुशी दे जाऊंगा। तो जिंदगी के ये नए आयाम हैं और कुछ हम लोग हर रंग में जीते हैं। मिलना बिछड़ना चलता रहता है। कभी कभी हम बहुत सारे सपने देखते हैं, कुछ पूरे होते हैं, कुछ रह जाते हैं। तो अब कई बार हमारे को राह में बहुत सारे लोग साथ देने के लिए मिलते हैं, पर कई बार अकेले अलग अपनी राह बनाकर उस पर चलना पड़ता है। तो इन सभी परिस्थितियों के बीच में चलने का नाम ही और जीना ही जिंदगी है। जैसे कुछ पंक्तियां हैं जो कभी अगर चलना पड़े अकेले तो चलेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। उसी पर डगर है अनजान मगर राह से मेरी पहचान पुरानी लगती है। डगर है अनजान मगर राह से मेरी पहचान पुरानी लगती है। साथ चले थे जो कल तक बन हम सफर, वो आज एक कहानी लगती है। डगर है अनजान मगर राह से मेरी पहचान पुरानी लगती है। बहुत सारे लोग हमें मिलते हैं, बिछड़ते हैं, साथ छूट भी जाता है, बट चलना तो पड़ेगा, चलना पड़ता है और चलना भी चाहिए। सपना सुनहरा बनकर आंखों में बसा करते थे जो मेरी, सपना सुनहरा बनकर आंखों में बसा करते थे जो मेरी, वही नहीं है साथ तो ये निगाहें सूनी लगती है। वही नहीं है साथ तो ये निगाहें सूनी लगती हैं। डगर है अनजान मगर राह से मेरी पहचान पुरानी लगती है। वो हाथ जो मुद्दतों पहले चलते थे मुझको थामे, वो हाथ जो मुद्दतों पहले चलते थे मुझको थामे, आज भी मेरे हाथों की लकीरों में उनकी निशानी रहती है। आज भी मेरे हाथों की लकीरों में उनकी निशानी रहती है। डगर है अनजान मगर राह से मेरी पहचान पुरानी लगती है। वो गुलाब तुम्हारे तोहफे के महका देते थे मेरी सांसों को, जो गुलाब तुम्हारे तोहफे के महका देते थे मेरी सांसों को, हवा के झोंकों में आज भी उन फूलों की महक बसती है। हवा के झोंकों में आज भी उन फूलों की महक बसती है। वो गुलाब तुम्हारे तोहफों के महका देते थे मेरी सांसों को, हवा के झोंकों में आज भी उन फूलों की महक बसती है। डगर है अनजान मगर राह से मेरी पहचान पुरानी लगती है। आगे बढ़ते गए हम जिंदगी के साथ, आगे बढ़ते गए हम जिंदगी के साथ, लेकिन ये तुम्हें भी पता है आज भी हमारे उन ठिकानों पर वही बेबाक हंसी गूंजती है। आगे बढ़ते गए हम जिंदगी के साथ, लेकिन ये तुम्हें भी पता है आज भी हमारे उन ठिकानों पर वही बेबाक हंसी गूंजती है। डगर है अनजान मगर राह से मेरी पहचान पुरानी लगती है। मुस्कुरा देते हैं हम आज भी जब भी कोई दिल आशिकी का जिक्र करता है। मुस्कुरा देते हैं हम आज भी जब भी कोई दिल आशिकी का जिक्र करता है। लोगों को लगता है कि इसे कुछ नहीं पता, इसने प्यार का कुछ नहीं देखा। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो कभी एहसास नहीं होने देते, लेकिन मुस्कुरा देते हैं हम आज भी जब भी कोई दिल आशिकी का जिक्र करता है। साथ हो जाते हैं तब एक दूसरे के आकर, क्योंकि ये हमारी मोहब्बत तो रूहानी लगती है। साथ हो जाते हैं एक दूसरे के आकर, क्योंकि ये हमारी मोहब्बत तो रूहानी लगती है। डगर है अनजान मगर राह से मेरी पहचान पुरानी लगती है। साथ चले थे जो कल तक बन हम सफर, आज वो एक कहानी लगती है। डगर है अनजान मगर राह से मेरी पहचान पुरानी लगती है। अभी कुछ समय पहले ही 14 नवंबर को बाल दिवस के रूप में सब मनाते हैं, बाल दिवस गया है, लेकिन जो हमारे मुरलीधर थे
कृष्ण कान्हा जी, उनका बचपन, उनका नटखट, उनकी शरारतें, सही मायनों में बाल गोपाल तो वो थे। वो आज भी याद किए जाते हैं अपनी शरारतों के लिए, अपने किए हुए कामों के लिए। तो उन्हीं नटखट की बालपन की कुछ शरारतों को याद करते हैं। तो आइए कुछ कृष्ण कान्हा की हटकेलियां आगे देखते हैं, चित्रित करती हूँ आपके सम्मुख। मीठी धुन मुरली की सुनकर दौड़ आते सब बाल गवाले। मीठी धुन मुरली की सुनकर दौड़ आते सब बाल गवाले। सारे जग को प्रीति सिखलाई तूने ओ शाम मेरे बंसी वाले। सारे जग को प्रीति सिखलाई तूने ओ शाम मोरे बंसी वाले। मीठी धुन मुरली की सुनकर दौड़ आते सब बाल गवाले। माखन मिश्री की हांडी को मार कंकड़ जो तोड़ डाले। माखन मिश्री की हांडी को मार कंकड़ जो तोड़ डाले। पकड़ो इसको रोको कान्हा को शोर मचाते गांव वाले। पकड़ो इसको रोको कान्हा को शोर मचाते गांव वाले। मीठी धुन मुरली की सुनकर दौड़ आते सब बाल गवाले। चढ़ कदम बांसुरी बजाकर रास रचाते शाम सावले। चढ़ कदम बांसुरी बजाकर रास रचाते शाम सावले। राधा प्यारी मग्न हो जाती ढूंढे मोहन को नैना बावले। राधा जी उन्हें नीचे देखती हैं, नीचे ढूंढती हैं, पर वो अटकेलियां खेलते हैं। वो ऊपर कदम पर चढ़ जाते हैं, आसपास नजर नहीं आते। फिर वो ऊपर देखती हैं। चढ़ कदम बांसुरी बजाकर रास रचाते शाम सावले। राधा प्यारी मग्न हो जाती ढूंढे मोहन को नैना बावरे। मीठी धुन मुरली की सुनकर दौड़ आते सब बाल गवाले। राजा होकर सब कुछ हारे मित्रता निभा सुदामा तारे। राजा होकर सब कुछ हारे निभा मित्रता शाम सुदामा तारे। जन जीवन के बने रखवाले कृष्ण प्यारे का जाप सब कष्टों को हर डाले। मीठी धुन मुरली की सुनकर दौड़ आते सब बाल गवाले। बंसी वाले की देखो लीला, बंसी वाले की देखो लीला, प्रीत से अपनी जग मोह डाले। बंसी वाले की देखो लीला, प्रीत से अपनी सब मोह डाले। सात समुंदर पार भिगोरे झूमे हरि नाम की माला डाले। सात समुंदर पार भिगोरे झूमे हरि नाम की माला डाले। मीठी धुन मुरली की सुनकर दौड़ आते सब बाल गवाले। सारे जग को प्रीति सिखलाई तूने और शाम मोरे बंसी वाले। अब हमारे जो देश है, हमेशा से ही ऐसा नहीं है कि सुकून से सब रहा, सब कुछ रहा, अब काफी सही है। लेकिन जो हमारे देश में आतंकवाद की जड़ें थी वो बहुत गहरी थी, और आज भी कहीं ना कहीं इस रिसाव को, मतलब लगातार हम इससे ग्रस्त हैं, इसको सहन कर रहे हैं। पर जिन लोगों के साथ ये घटना घटी होगी 1990 में कश्मीर में जो हुआ, उस कश्मीर की घटना को आज भी याद करते हैं। एक तरफ पंजाब जल रहा था, एक तरफ कश्मीर था, दूसरी तरफ नक्सलवाद अपनी चरम सीमा पर था। तो उसको ही ध्यान में रखकर, और आज के परिवेश में भी ऐसा कुछ खास बदलाव नहीं है, आज भी ये घटनाएं आम हैं। तो कुछ पंक्तियां हैं, अब फिर से हम अपने देश और मातृभूमि पर आते हैं। तो उसी आतंकवाद की को समर्पित कुछ लाइनें हैं जो बहुत बेहावे रहा, और इसका समूल नाश बहुत जरूरी है। ऐसी बिजली गिरी जल गया सपनों का संसार। आहें रह गई, आंसू रह गए, रह गई चीख पुकार। काजल उजड़ा बिंदिया उजड़ी, उजड़ गया सिंदूर। काजल उजड़ा बिंदिया उजड़ी, उजड़ गया सिंदूर। उजड़ी चूड़ी भरी कलाई, उजड़ गया हर नूर। सरहद पर गोली जब खाई था गांव से दूर। सरहद पर गोली जब खाई था पिंड से दूर। उजड़ गए राखी के धागे, उजड़ गया हर तार। आहें रह गई, आंसू रह गए, रह गई चीख पुकार। पग
पग पग पर पीछा करती है हत्यारों की गोली। पग पग पर पीछा करती है हत्यारों की गोली, सुबह दोपहर शाम हर समय वही खून की होली। पग पग पर पीछा करती है, आज भी ऐसा ही है, कुछ नहीं पता कब क्या हो जाए। और पग पग पर पीछा करती है हत्यारों की गोली, सुबह दोपहर शाम हर समय वही खून की होली। लाशें गिनते गिनते थक गए सचमुच लोग निरंतर, लाशें गिनते गिनते थक गए सचमुच लोग निरंतर। राम कसम बस्ती लगती है मरघट से भी बदतर, राम कसम बस्ती लगती है मरघट से भी बदतर। सांसें सचमुच बोझ हो गई, हुई जिंदगी भार, आहें रह गई आंसू रह गई चीख पुकार। चरम सीमा पर पहुंचा है आज आतंकवाद, क्या होगा देश का इतनी हत्याओं के बाद। चरम सीमा पर पहुंचा है आज आतंकवाद, क्या होगा देश का इतनी हत्याओं के बाद। सुरक्षित वो है आज जो करे हत्याएं और वो गोलीबाज, छलनी कर देता है जो सबका सीना, छलनी कर देता है जो सबका सीना, जीवन निर्दोषों का जिसने छीना। मैं पूछती हूँ आपसे अपने आप से और इस समाज से, मैं पूछती हूँ आज आपसे अपने आप से और इस समाज से, राम कृष्ण और भीष्म की पावन धरा, राम कृष्ण और भीष्म की पावन धरा, सुखदेव भगत सिंह आजाद शास्त्री जी ने जिसका श्रृंगार करा, सुखदेव भगत सिंह आजाद शास्त्री जी ने जिसका श्रृंगार करा। कब तक बहरूपियों से होती रहेगी तार तार, कब तक बहरूपियों से होती रहेगी तार तार। क्यों नहीं योगी जी से पंजाब और कश्मीर का भी करवा देते उद्धार, क्यों नहीं योगी जी से पंजाब और कश्मीर का भी करवा देते उद्धार। आहें रह गई आंसू रह गई चीख पुकार। इससे बढ़कर मानवता का क्या होगा अपमान, हत्यारों को हीरो कहकर लोग करे सम्मान। क्या होगा सम्मान, हत्यारों को हीरो कहकर लोग करे सम्मान। लेकिन तुम हिम्मत ना हारो ऐ मेरे मनमीत, हारेगा यह झूठ एक दिन होगी सच की जीत। हर पापी को पाप उसी के देंगे एक दिन मार, आहें रह गई आंसू रह गई चीख पुकार। ऐसी बिजली गिरी जल गया सपनों का संसार, आहें रह गई आंसू रह गई चीख पुकार। लेकिन कहते हैं कि निराश होने से काम नहीं चलता, निराशा जीवन में बहुत कुछ गलत करवा देती है। तो निराशा से उभरते हैं और अपनी इच्छा शक्ति को आगे बढ़ाते हैं, क्योंकि हर रात के बाद सुबह आती है, तो हार के बाद जीत भी आएगी ना, हार में भी जीत होती है। इसी को ध्यान में रखते हैं और किसी भी परिस्थिति में नहीं घबराते हुए आगे बढ़ते हैं। ना हो दिल उदास तेरी हार में भी जीत है, कुछ खोना है कुछ पाना है यही जीवन की रीत है। ना हो दिल उदास तेरी हार में भी जीत है, कुछ खोना है कुछ पाना है यही जीवन की रीत है। देख घनघोर निराशा के बादल तू ना घबराना मनमीत, देख घनघोर निराशा के बादल तू ना घबराना मनमीत। ये बादल भी छट जाएंगे और होगी हार में भी जीत, ये बादल भी छट जाएंगे और होगी हार में भी जीत। जब राहें अनजान और मुश्किल घड़ियां होती हैं, जब राहें अनजान और मुश्किल घड़ियां होती हैं, जो ना घबराए बस बढ़ जाए होती उसकी हार में भी जीत है। ना हो दिल उदास तेरी हार में भी जीत है, कुछ खोना है कुछ पाना है यही जीवन की रीत है। जो बीत गया वो बीत गया अब उससे कैसी प्रीत है, जो बीत गया वो बीत गया अब उससे कैसी प्रीत है। यह जीवन पल पल बदले काया, यह जीवन पल पल बदले काया और बिन अल्फाज का गीत है। ना हो दिल उदास तेरी हार में भी जीत है, कुछ खोना है कुछ पाना है यही जीवन की रीत है। सुख दुख तो आते जाते हैं, गम में भी जो मुस्काते हैं, सुख दुख तो आते जाते हैं,
गम में भी जो मुस्काते हैं, मंजिल वो ही पा जाते हैं जो होते ना भयभीत हैं। मंजिल वो ही पा जाते हैं जो होते ना भयभीत हैं। ना हो दिल उदास तेरी हार में भी जीत है। दिल की बात हमेशा सुनते, दिल की बात हमेशा सुनते, जो अपने मन के मीत हैं। गम और खुशी में भी वही गाते मधुर गीत हैं। ना हो दिल उदास तेरी हार में भी जीत है। कुछ खोना है कुछ पाना है, यही जीवन की रीत है। गर बनानी हो अपनी उड़ान, गर बनानी हो अपनी पहचान, तो ऊंची रखो हौसलों की उड़ान। गर बनानी हो अपनी पहचान, तो ऊंची रखो हौसलों की उड़ान। ना तू गिरना ना फिसलना, चाहे जमी हो या आसमान। ना तू गिरना ना फिसलना, चाहे जमी हो या आसमान। वक्त देगा साथ उन्हीं का जो भरेंगे ऊंची उड़ान। अपने हौसलों को हमेशा हमें बुलंद रखना चाहिए, निराश नहीं होना चाहिए, हार नहीं माननी चाहिए और ऊंची उड़ान के लिए हमेशा अग्रसर रहना चाहिए। कोई माने या ना माने, चाहे तुमको ना पहचाने। आप मुझे जानते हैं नहीं जानते, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। कोई माने या ना माने, चाहे मुझको ना पहचाने। गिला ना करना उनसे तुम, कर लेना खुद पर अभिमान। गिला ना करना उनसे तुम, कर लेना खुद पर अभिमान। गर बनानी हो अपनी पहचान, तो ऊंची रखो हौसलों की उड़ान। रुकना नहीं है डरना नहीं है, चाहे आए लाख तूफान। सोच अपनी है विचार अपने हैं, तो फिर युद्ध कर घमासान। किससे डरते हैं हम? अपनी सोच से डरते हैं। किससे घबराते हैं? अपने ही विचारों से घबराते हैं। ये सही है, ये सही नहीं है, ये गलत है, ऐसा करना चाहिए, ऐसा नहीं करना चाहिए। कोई बाहर से आकर हम पर दबाव नहीं डालता। रुकना नहीं है डरना नहीं है, आए चाहे लाख तूफान। सोच अपनी है विचार अपने हैं, तो फिर उन्हीं से युद्ध कर घमासान। सोच अपनी है विचार अपने हैं, तो फिर युद्ध कर घमासान। गर बनानी हो अपनी पहचान, तो ऊंची रखो हौसलों की उड़ान। मंजिल दर मंजिल बढ़ता चल, चल राह बना अपनी। मंजिल दर मंजिल बढ़ता रहे, चलता रहे, बना ले अपनी राह। संघर्ष के बाद जब जीत मिलेगी, तो होगा अलग ही गुमान। संघर्ष के बाद जब जीत मिलेगी, तो होगा अलग ही गुमान। गर बनानी हो अपनी पहचान, तो ऊंची रखो हौसलों की उड़ान। अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। अपनी संस्कृति में हमारे वेदों का बहुत महत्व है। हमारे वेदों ने हमें बहुत कुछ सिखाया है और आज भी हम उनको अमल करके काफी फायदा उठा सकते हैं। लेकिन आजकल उस तरफ कोई नहीं जाता। तो कुछ पंक्तियां हैं जिससे कुछ लोग उधर ही चले। ईश्वर से ऋषियों को मिला जिनका ज्ञान, वो है अपने चारों वेद महान। वेद है हमारी संस्कृति की शान, बड़ा इनसे ही संस्कृत भाषा का ज्ञान। मिलता वेदों से ही कर्म युद्ध शांति और पदार्थों का ज्ञान। मिलता वेदों से ही कर्म युद्ध शांति और पदार्थों का ज्ञान। जीवन मूल्यों के साथ ही छिपा इनमें संपूर्ण विज्ञान। हमारे वेदों में हमारा पूरा विज्ञान छिपा है। जीवन मूल्य छिपे हैं, कर्म की महत्वता को बताया गया है। जीवन मूल्य के साथ ही छिपा इनमें संपूर्ण विज्ञान। ईश्वर से ऋषियों को मिला जिसका ज्ञान, वो है अपने चारों वेद महान। ऋग्वेद समाय अपने में मंत्र अक्षर अपार, वर्णन करता देवताओं का ईश्वर स्तुति बारंबार। ऋग्वेद समाय अपने में मंत्र अक्षर अपार, वर्णन करता देवताओं का ईश्वर की स्तुति उसने बारंबार। यजुर्वेद में महात्मक मंत्रों की भरमार, यजुर्वेद में गद्यात्मक मंत्रों की भरमार। क्रिया प्रक्रिया का संपूर्ण बेशुमार, क्रिया प्रक्रिया यज्ञ समर्पण बेशुमार। सामवेद में उपासना है, सुर है, लय है, ताल का खुमार। सामवेद से उपासना, सुर, लय, ताल का खुमार। संगीत से करते सब स्तुति हर पार। अर्थवेद है हमारा जो, अथर्ववेद में छुपा गुण धर्म आरोग्य का भंडार। इसका ज्ञान धारण करने वालों की होती कभी ना हार। ईश्वर से मिला ऋषियों को जिनका ज्ञान, वो है अपने चारों वेद महान।
मैं शब्दों का संयोजन करती हूँ, बहुत सारी विधाओं की ज्ञाता नहीं हूँ, तो कुछ शब्द संयोजन है जो एक गीत के माध्यम से लिखती हूँ कि जो आज के परिवेश में भी है। इसमें एक, जैसे अब आजकल है, प्यार के मायने बदल गए, फेसबुक आ गया है, तो डीपी जूम करके आप देख सकते हैं जब आपको याद आए तो वही इस परिवेश से मिलता जुलता कुछ ऐसा ही गीत है, वो आप लोगों के सम्मुख रख रही हूँ। मतलब पंक्तियां हैं, उन्हें गीत के द्वारा रख रही हूँ। तेरी तस्वीर से मैं रोज बातें चार करती हूँ, तुम आओगे मुझे मिलने मैं इंतजार करती हूँ। तेरी तस्वीर से मैं रोज बातें चार करती हूँ, तुम आओगे मुझे मिलने मैं इंतजार करती हूँ। हमारी हर मुलाकात एक मिसाल बन जाए, हमारी हर मुलाकात एक मिसाल बन जाए, यही विनती मैं उस रब से बारंबार करती हूँ। तेरी तस्वीर से मैं रोज बातें चार करती हूँ। ना इस दिल में कोई था ना कोई आएगा हमदम, धरा को मान कर साक्षी ये वादा आज करती हूँ। ना इस दिल में कोई था ना कोई आएगा हमदम, धरा को मान कर साक्षी ये वादा आज करती हूँ। मेरे एहसास में दिल पर तेरा ही जिक्र आता है, ये सांसें मेरी चलती हैं जब जब तू मुस्कुराता है। अगर रब रूठ जाए तो हंसकर मना लूंगी, अगर रब रूठ जाए तो उसे हंसकर मना लूंगी, बस तुम नहीं रूठो मैं इस बात से डरती हूँ। तेरी तस्वीर से मैं रोज बातें चार करती, तुम आओगे मुझे मिलने मैं इंतजार करती हूँ। ना अब ये उम्र है अपनी कि बागों में हम जाएं, ना अब ये उम्र है अपनी कि हम बागों में अब जाएं, बेबाक सड़कों पे घूमे प्यार के गीत हम गाएं। जैसे जैसे उम्र बढ़ती है प्यार भी मैच्योरिटी पे आता है, हर उसमें भी कुछ गहराई आती है। ना ये उम्र है अपनी कि हम बागों में अब जाएं, बेबाक सड़कों पे घूमे प्यार के गीत हम गाएं। हमारा प्यार भी देखो ये कैसा रंग लाया है, हमारा प्यार भी देखो ये कैसा रंग लाया है, साथ तू नहीं है मेरे मगर रूह में समाया है, साथ तू नहीं है मेरे मगर रूह में समाया है। जिधर जाती है ये नजर तेरा दीदार करती हूँ, जिधर जाती है ये नजर तेरा दीदार करती हूँ। मैं तुझसे प्यार करती हूँ ये इकरार करती हूँ, मैं तुझसे प्यार करती हूँ ये इकरार करती हूँ। तेरी तस्वीर से मैं रोज बातें चार करती हूँ, जब भी तुम याद आते हो जूम करके दीदार करती हूँ। तेरी तस्वीर से मैं रोज बातें चार करती हूँ, तुम आओगे मुझे मिलने मैं इंतजार करती हूँ। अब मैं पथगामिनी का आभार व्यक्त करूंगी, मंजुला श्रीवास्तव जी का धन्यवाद दूंगी कि उन्होंने मुझे अवसर दिया, और आप सभी की उपस्थिति को धन्यवाद सहित आपका भी अभिवादन करूंगी। ये इतने धैर्य से आपने मुझे झेला, सुना आपने, उसके लिए आप सभी का आभार करती हूँ। पथगामिनी के लिए शुभकामनाएं। यह मंच इसी तरह फले फूले आगे बढ़े और हम जैसे कलाकारों को, नवांकुरों को मौका दे आगे बढ़ने का। सभी के सहयोग के साथ हम सभी आगे बढ़ते जाएंगे, अपने राष्ट्र के लिए, अपने देश के लिए, हमसे जो भी बनेगा समाज के लिए, अपने लिए जिएंगे। अपने पारिवारिक दायित्व को निभाने के बाद, एक उम्र आने के बाद हमें अपने समाज के लिए, अपने लिए और राष्ट्र के लिए कुछ करना चाहिए। तो सभी से निवेदन है कि थोड़ा समय जरूर निकालें, सामाजिक गतिविधियों को आगे बढ़ाएं, राष्ट्र हित में कुछ करें और साहित्य के लिए भी कुछ करें। केवल लिखना या पढ़ना ही साहित्य की साधना नहीं है। हम साहित्य को संभाल कर रखें, धरोहरों को, किताबों को, इन सबको अच्छे से अपना आगे बच्चों को इसका ज्ञान दें, उन्हें पढ़ने का महत्व बताएं। ये भी एक साहित्य साधना ही है। तो अभी आप सभी से विदा लेती हूँ और सबका हार्दिक रूप से धन्यवाद करती हूँ। धन्यवाद।